Good morning children. Welcome to online class and today we have English literature class. So today we are going to discuss about lesson 3 the mice and the elephants. Mice का मतलब माउस का प्लूरल फॉर्म होता है और एलिफेंट्स आप जानते ही हैं कि मोर देन वन एलिफेंट. ओके, सो द लेसन ऐसे चलता है कि वंस अपॉन अ टाइम एक राजा रहते हैं एक पैलेस में. एक पैलेस में फाइन स्टोन पैलेस में एक राजा रहते हैं और वो क्योंकि कई साल हो जाते हैं तो वो थोड़े बूढ़े हो जाते हैं और बूढ़े होने के कारण वो मर जाते हैं. उनके मरने के बाद वो पैलेस ढह जाता है. अब ढहने के बाद वहाँ कुछ नहीं बचता है सिवाय दीवारों के, वॉल्स के, और वॉल्स में काफ़ी क्रैक आ जाते हैं. तो उन क्रैक्स में कुछ माइस अपने फैमिली के साथ रहते हैं. ठीक है, कुछ माइस अपनी फैमिली के साथ रहते हैं जहाँ पे ग्रैंडसन, ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर सब लोग मिल के एक साथ रहते हैं और वो बहुत ही कंफर्टेबल रहते हैं उस होल में. वो अपनी लाइफ बहुत एंजॉय करते हैं, गेम्स खेलते हैं, फेस्टिवल करते हैं, वेडिंग्स, ड्रामास सब करते हैं वो लोग उस होल में रह के. ओके, नियर द पैलेस, उस महल के जस्ट थोड़ी दूर पे एक लेक है. ठीक है, एक नदी बहती है. क्योंकि नदी बहती है तो उसमें पानी होगा. तो वहाँ पे कुछ एलिफेंट्स हर्ड के साथ, हर्ड का मतलब होता है अपनी झुंड के साथ आते हैं वहाँ पे पानी पीने के लिए. वो हमेशा आते हैं तो अपने उस महल को क्रॉस करके जाते हैं. ठीक है, उस महल को क्रॉस करके जाते हैं. जब उस महल को क्रॉस करते हैं तो वो अपने पैरों के नीचे बहुत सारे जो माइस होती हैं, बहुत सारे चूहे होते हैं, उनको वो मार डालते हैं. क्योंकि चूहे उनके पैर के नीचे आते हैं और एलिफेंट्स उन चूहों को देख नहीं पाती है, जिसके वजह से वो मर जाते हैं. तो ऐसे ही करके चूहे एक मीटिंग बनाते हैं और उस मीटिंग में लोग डिस्कस करते हैं कि हमें क्या करना होगा ताकि हम अपने लोगों को बचा सकें. ताकि जो एलिफेंट्स, जो हाथी अपनी झुंड में जा रहे होते हैं तो उनके पैरों के नीचे न कुचल के हम मरें. तो ऐसा वो लोग एक डिसाइड करते हैं और एक मीटिंग लेते हैं. तो उस मीटिंग में वो लोग एलिफेंट से बातें करते हैं, एलिफेंट से डिस्कस करते हैं कि आप लोग जब चलते हैं तो आप लोग देख के नहीं चलते हैं, तो इससे अच्छा है कि आप लोग लेक पे जाने के लिए आप लोग कोई दूसरा रास्ता ढूंढ लीजिए. तो एलिफेंट्स उनकी बात मान जाते हैं और वो अपना कोई और रास्ता ढूंढ लेते हैं और वो ये इस उम्मीद से अपना रास्ता ढूंढते हैं ताकि वो एक दूसरे की आगे चल के हेल्प कर सकें. एक दिन ऐसा होता है कि एलिफेंट्स अपने झुंड में घूम रहे होते हैं तो फॉरेस्ट में उन एलिफेंट्स को कुछ लोग पकड़ लेते हैं और उन्हें रोप से, रस्सी से बांध देते हैं. अब उसमें सारे एलिफेंट्स बंधे रहते हैं, बस एक एलिफेंट जो है वो नहीं बंधा रहता है. तो वो क्या करता है, एलिफेंट तुरंत वहाँ से दौड़ते हुए जाता है और पैलेस में जाके सारे चूहों को बुलाता है. वहाँ पे हंड्रेड्स ऑफ चूहे एक ही साथ आते हैं और एलिफेंट्स बंधे हुए रस्सी से होते हैं, उन रस्सियों को काट के उन एलिफेंट्स को फ्री कर देते हैं. तो अब सारे एलिफेंट्स क्या करते हैं, उन चूहों को थैंक यू कहते हैं. तो बेटा मेक अ फ्रेंड, एक फ्रेंड बनाइए, चाहे वो वीक हो चाहे स्ट्रांग हो, लेकिन फ्रेंड्स हमें हार्ट देख के बनाना चाहिए, ना कि कमज़ोर और स्ट्रांग देख के. तो इस लेसन का थीम ये था. ओके, सो रीड द लेसन एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड द लेसन. ओके, थैंक यू.